वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। स्वागत है एक और नए वीडियो में आपका। दोस्तों, इससे पिछली वीडियो में हमने इस एम्पलीफायर को कंप्लीट असेंबल किया था और आज इस वीडियो में इस एम्पलीफायर का साउंड टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि इस एम्पलीफायर में बेस वाइसिंग वगैरह कितने वोल्टेज हम सेट करते हैं। तो दोस्तों चलिए इसको प्लग इन करते हैं। ये हमने इसको एसी, जो कि हमारी 12 वोल्ट 30 एम्पियर का एसएमपीएस है, इसकी एसी लाइन को हमने कनेक्ट कर दिया है और अब एम्पलीफायर को ऑन करते हैं। तो एम्पलीफायर ऑन नहीं हुआ। देखते हैं, इसके वायर प्रॉपर लगे हुए हैं, हमारे 12 वोल्ट येलो वायर है और ब्लैक निगेटिव वायर से चालू करते हैं, लेकिन चालू नहीं हुआ। उसका कारण यह है दोस्तों कि हम इसमें एक एक्स्ट्रा इग्निशन की के लिए एक वायर निकालते हैं, बी पॉजिटिव जिस पे लिखा हुआ है। यह मेमोरी का वायर है दोस्तों। यह इग्निशन की से कनेक्ट हो जाता है किसी भी फोर व्हीलर में, तो तब यह एम्पलीफायर हमारा चालू होगा। अभी हमने इसको डायरेक्ट 12 वोल्ट की लाइन से जोड़ दिया है, तो अब यह एम्पलीफायर हमारा चालू हो जाएगा। ये कस दिया हमने वायर और अब चालू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, चालू हो चुका है। और ये ब्लूटूथ से कनेक्ट भी हो चुका है दोस्तों। तो आइए इसमें कोई सॉन्ग प्ले करके देखा जाए। यह इसका एसएमपीएस है दोस्तों। इसमें दो मॉसफेट हमने यूज करे हैं, ओरिजिनल ZN44। और दोस्तों इस कन्वर्टर की फ्रिक्वेंसी हम 30 किलोहर्ट्ज़ रखते हैं। यस, ये वॉल्यूम थोड़ा हमने अप किया। कॉपीराइट इशू होने के कारण दोस्तों सॉन्ग ज़्यादा लंबा नहीं सुना पाएंगे, और अगर कॉपीराइट आता है तो फिर ये सॉन्ग इरेज भी करना पड़ सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब हम इस एम्पलीफायर के थोड़े वोल्टेज वगैरह चेक कर लिए जाएं। ये हम मीटर की प्रोब को पहले देखते हैं हम यह कितने वोल्ट पे चल रहा है। तो ये हम इसके जब बैटरी के वायर के वहाँ वोल्टेज चेक करते हैं तो ये हमारा 12 वोल्ट पर ऑपरेट हो रहा है एम्पलीफायर। इसकी एक ब्लैक प्रोब को हमने नेगेटिव पे लगा के, और हम इसकी डीसी सप्लाई को जब चेक करेंगे तो ये एम्पलीफायर हमारा प्लस माइनस 41 वोल्ट पर चल रहा है। 40 से 42 वोल्ट के लगभग हम इसको एसएम कन्वर्टर से वोल्टेज दे रहे हैं। और एम्पलीफायर का वॉल्यूम हमने काफ़ी अप कर दिया है, लेकिन हमारे वोल्टेज ज़्यादा कम नहीं हो रहे। 41 वोल्ट हमारे वॉल्यूम डाउन करने पे हैं और वॉल्यूम आधे से ज़्यादा खोलने पर यह 40 के लगभग ही कम हो रहे हैं। तो 1 वोल्ट कोई ज़्यादा मायने नहीं रखता दोस्तों। तो जबकि हमारा एम्पलीफायर 4 स्पीकर अभी चला रहा है, यह 4 ओम के लोड पर चल रहा है। पर चैनल इसका 4 ओम के लोड पर चल रहा है दोस्तों। और यह इसका डीसी कन्वर्टर में मॉसफेट पर हम गेट ड्राइव जो देते हैं वह हमारी 3 वोल्ट के लगभग आ रही है, और यह 3 से 3.5 वोल्ट के लगभग ही आना चाहिए। हद से हद हम 4.5 वोल्ट तक दे सकते हैं दोस्तों, इससे ज़्यादा नहीं देना चाहिए, अन्यथा मॉसफेट डैमेज हो सकते हैं। तो इसमें हमें 3 वोल्ट के लगभग हमें गेट ड्राइव मिल रही है
और हमारे मॉसफेट बढ़िया तरीके से वर्क कर रहे हैं और किसी भी प्रकार की कोई ओवर हीटिंग की इशू नहीं है। एम्पलीफायर कितना हीट होता है यह भी आपको आगे बताएंगे दोस्तों। पहले इसके बेस वाइसिंग को और एक बार देख लिया जाए तो हम इसमें लगे बेस वाइसिंग के लिए लगे ट्रांजिस्टर BD139 के कलेक्टर और इमीटर पर हम जब वोल्टेज चेक करते हैं तो हमें यह तकरीबन 2.2 वोल्ट पर हम इसको सेट कर देंगे दोनों चैनलों में। और इसके गेट ड्राइव जो कि मॉसफेट की गेट ड्राइव है वह हमें तकरीबन 2.4 से 2.5 वोल्ट के लगभग हम इसको सेट कर देते हैं और यह वॉल्यूम अप करने पर तकरीबन 3.5-4 वोल्ट के लगभग पहुंच जाता है। अब देखिए दोस्तों, थोड़ा सा वॉल्यूम अप करते हैं तो यह गेट ड्राइव धीरे धीरे बढ़ने लगती है और जब हम वॉल्यूम डाउन कर देंगे तो यह वोल्टेज भी डाउन होने लगते हैं। ये वॉल्यूम हमने काफ़ी अप कर दिया है दोस्तों और यह वीडियो में तो ज़्यादा महसूस नहीं होता, लेकिन यह कैबिनेटों पे काफ़ी तीव्र आवाज़ में बज रहा है। और अब दोस्तों इसकी हीटसिंक पर हम एक थर्मल सेंसर लगा देते हैं और मीटर से चेक करते हैं कि यह लगभग कितना गर्म हमारा एम्पलीफायर हो रहा है। तो तकरीबन अभी यह 40-42 सेंटीग्रेड के लगभग गर्म है और अब हम इसको वॉल्यूम अप करके इसको तकरीबन आधा पौना घंटा इसको चलाएंगे और देखेंगे कि यह कितना गर्म होता है। यह हमने टैप से सेंसर लगा दिया है और इसका दिया है इसका, क्योंकि अगर फ़ैन चलता रहेगा तो फिर पता नहीं चलेगा एम्पलीफायर कितना गर्म हो रहा है। यह देखिए दोस्तों, पीछे से थोड़ा दिखाने की कोशिश करते हैं। यह देखिए फ़ैन बंद है इसका और अब हम इसको तकरीबन 15-20 मिनट चलाते हुए हो गया है, काफ़ी पहले से चला रहे हैं और थोड़ी देर और चला के देखेंगे कि यह कितने टेम्परेचर तक जाता है और उसके बाद फिर हम इसको चालू कंडीशन में ही इसका फ़ैन ऑन करेंगे और फिर देखेंगे कि ये इसका टेम्परेचर कितनी देर में गिरना चालू हो जाता है। अभी यह 758 तक पहुंच चुका है दोस्तों। हीटसिंक का साइज़ भी ज़्यादा विशेष बड़ा नहीं है। अगर हम हीटसिंक की थिकनेस थोड़ी हैवी लगाएं तो इसकी कूलिंग और ज़्यादा बढ़ जाएगी और गर्म कम होगा। 60 डिग्री तक पहुंच चुका है दोस्तों। अब हम इसमें इसके फ़ैन को कनेक्ट कर देते हैं और देखेंगे कि यह कितनी देर में इसका टेम्परेचर डाउन होना शुरू होता है। इसकी हीटसिंक पे दोस्तों हमने जो इसकी बेस वाइसिंग के लिए ट्रांजिस्टर लगे होते हैं वह हीटसिंक पर ही कनेक्ट कर दिए हैं, जिससे कि इसकी थर्मल स्टेबिलिटी बनी रहे। यह इसकी वाइसिंग अपनी हीटिंग के अनुसार एडजस्ट होती रहती है। यह फ़ैन अब चल पड़ा है और कुछ ही देर में यह धीरे धीरे इसका टेम्परेचर कम होने लगा है दोस्तों। अभी 60 था, अब 54
ये देखिए दोस्तों, वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। मिलते हैं बहुत जल्द एक और नए वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, नमस्ते, अपना ख्याल रखिए दोस्तों।